टिक वेल्डिंग, एल्युमिनियम के ऊपर टिक वेल्डिंग करते हुए, बिना फिलर वायर के टिक वेल्डिंग करते हुए। टिक वेल्डिंग टॉर्च, एल्युमिनियम पर 6 आरपी, टिक वेल्डिंग मशीन, सेटिंग पॉइंट, इनर्ट गैस, आर्गन, डबल स्टेज रेगुलेटर, स्पिंडल की। मशीन को एक बार फिर दोबारा देख सकते हैं। और 25 साथियों ने आज टिक वेल्डिंग की शुरुआत कर दी है।